अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। काफ़ी दोस्तों की जानब से एक मैसेज आया है कि उनके मोबाइल फ़ोन पे सिविल डिफेंस की जानब से अलर्ट मैसेज सेंड किया गया है, टेक्स्ट मैसेज, और उसके साथ ही उनके मोबाइल फ़ोन पे रिंग टून जो है वो ऑटोमेटिकली बजना स्टार्ट हो चुकी है। तो इसका क्या मकसद है, तो मैंने सोचा कि एक शॉर्ट सी वीडियो में आपको बता दूं ताकि आप परेशान ना हो। दोस्तों ये सऊदी सिविल डिफेंस जो है उनकी जानब से ये स्टार्ट किया गया है अर्ली वार्निंग प्रोग्राम, यानी अल्लाह ना करे कोई हादसा हो या होने वाला हो या कोई ऐसी सिचुएशन हो या फिर कोई भी किसी भी किस्म की इमरजेंसी हो, तो ऐसी सूरत में वो आपके मोबाइल फ़ोन पे मैसेज करेंगे और मैसेज के साथ ही आपके मोबाइल पे ऑटोमेटिकली, यानी कि वो उन्होंने सिस्टम ऐसा लगाया कि ऑटो आपके मोबाइल फोन पे रिंग टून बजना शुरू हो जाएगी ताकि वो मैसेज देखें उसमें मैसेज क्या है। तो इसमें परेशान होने वाली बिल्कुल भी बात नहीं है। ये अभी टेस्टिंग कर रहे हैं कि ये जो सिस्टम है ये सही काम भी करता है या नहीं। तो इस पे अभी जस्ट जो है वो टेस्टिंग हो रही है। जिस सिटी के जिस एरिया में ये टेस्टिंग उन्होंने करनी होती है, मॉर्निंग टाइम भी उस पर मैसेज कर देते हैं, यानी कि वो टेस्टिंग से पहले भी मैसेज आ जाता है 3-4 घंटे के आज इस टाइम पे हम ये टेस्टिंग करेंगे। तो अगर आपके मोबाइल पे भी मैसेज आया है या आपके मोबाइल पे भी रिंग टून इस तरह कोई बजी है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। बाकी डिटेल्स के साथ इस पे वीडियो मैंने बनाई थी, आपको स्क्रीन पे कार्ड नजर आ रहा है, आप उस पे क्लिक करके तो डिटेल से वीडियो देख सकते हैं कि इसका मकसद क्या है।